एक गांव में रामू नाम का एक किसान रहता था। वो हर सुबह से शाम तक खेतों में कड़ी मेहनत करता था, हल चलाता था और फसल उगाता था। गांव के पास एक पेड़ पर एक शरारती बंदर रहता था। वो अक्सर रामू को काम करते हुए देखता और सोचता, काश मुझे बिना कुछ किए खाने को मिल जाए। एक दिन जब रामू ने ताजे पके हुए आम अपनी गाड़ी में रखे थे तो बंदर चुपके से नीचे उतरा और एक रसीला आम चुराकर भाग गया। अगले दिन रामू थोड़ा चालाक निकला। उसने गाड़ी में आमों के साथ एक संकीर्ण मुंह वाला मिट्टी का बर्तन भी रख दिया। बंदर हमेशा की तरह आया और जैसे ही उसने बर्तन में हाथ डालकर आम पकड़ने की कोशिश की, उसका हाथ उसमें फंस गया। वो अपना हाथ बाहर नहीं निकाल सका। रामू मुस्कुराया और बंदर से बोला, देखा, मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है और चोरी का फल कभी नहीं।